वीवीपैट और ईवीएम को लेकर चुनाव आयोग से विपक्षी दल आज मिलेंगे। ईवीएम और वीवीपैट को लेकर आज चुनाव आयोग से विपक्षी दल की मुलाकात होगी। कांग्रेस समेत प्रमुख विपक्षी दल चुनाव आयोग से अनौपचारिक मुलाकात आज करने वाले हैं। वीवीपैट का पर्चियों से मिलान करने को लेकर आग्रह किया जाएगा। उच्चतम न्यायालय के आदेशों के मुताबिक चुनाव आयोग से आग्रह करेंगे। बता दें, ईवीएम और वीवीपैट को लेकर यह मुलाकात आज चुनाव आयोग से की जाएगी। साथ ही ये भी आपको बता दें कि मिलान किया जाएगा पर्चियों का, क्योंकि कहीं ना कहीं देखा जाए तो ईवीएम और वीवीपैट को लेकर लगातार ये माना जाता है कि उसके जो भी नतीजे उसमें कहीं ना कहीं गड़बड़ी मानी जाती है, या फिर ये कहा जाता है कि गड़बड़ी हुई है ईवीएम में, वीवीपैट में। लेकिन अब इसी बार आग्रह करते हुए पर्चियों से मिलान करने का काम किया जा सकता है। आज सबसे पहले मुलाकात होगी चुनाव आयोग के साथ और उसके बाद उच्चतम न्यायालय के आदेश के मुताबिक चुनाव आयोग से आग्रह किया जाएगा, मिलान किया जाएगा पर्चियों का ईवीएम और वीवीपैट के साथ। तो चुनाव आयोग की मुलाकात आज होने वाली है और आग्रह उनसे करेंगे कि पर्चियों का मिलान किया जाए। कांग्रेस समेत प्रमुख विपक्षी दल, जितने भी विपक्षी दल हैं, वो आज चुनाव आयोग से मुलाकात करेंगे।